गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस, आप लोग ने मेरे वीडियो पे कुछ लाइक किया लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं गाइस, तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को प्लीज़ गाइस। तो गाइस, हम आपको दिखाएंगे नेचुरल वेजिटेबल्स जो हम खाद से उपजाऊ करते हैं। देखिए गाइस, ये गोभी देखिए देखिए गाइस, ये नेचुरल गोभी है जो हम अपने घर के खाद से उगाते हैं, गाय के गोबर से। और ये सब पूरा देखिए खेत हमारा बरसीन का। तो हमने सोचा था इसी का ब्लॉग बना लें। तो गाइस देखिए, ये पूरा हमारा खेत है यहाँ से वहाँ तक।